डॉलन्स कंपनी की फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। मॉडल इसका DWF 2000A है। बेहतरीन कंडीशन के अंदर यूज्ड वॉशिंग मशीन फॉर सेल है। कंडीशन इसकी ज़बरदस्त है। 2014 से आज तक इसको कंपनी के थ्रू मेंटेन किया गया है। ज़बरदस्त कंडीशन के अंदर आप दोस्तों के सामने है। कीमत थोड़ी बहुत आगे पीछे हो सकती है, सिर्फ सीरियस ज़राती रब्ता करें। सुबह 4 से शाम 7 बजे तक। 25,000 रुपये इसकी डिमांड है। E8 इस्लामाबाद इसकी लोकेशन है। अगर आप दोस्त लेना चाहते हैं तो इसके ओनर की डिटेल पहले कमेंट के अंदर इससे रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया।